Good morning, friends. Myself Nandesh Kumar Gupta, and I am preparing a video lecture on a subject refrigeration and air conditioning for GATE and engineering services point of view. And the following topics in this subject which we are going to cover, like first topic is basic concept of refrigeration and air conditioning, and the second topic is vapor compression refrigeration cycle, and the third topic is refrigerant, and the fourth topic is vapor absorption refrigeration cycle, and the fifth topic is reverse Brayton cycle, and the sixth topic is psychometry, and seventh topic is summer and winter air conditioning, and the eighth topic is refrigerating equipment, and ninth and 10th topic is vapor jet thermoelectric and vortex tube refrigeration system. Ninth and 10th topic is basically only for engineering services examinations. And apart from these subjects, I will take 4 tutorial classes. एंड द फर्स्ट ट्यूटोरियल क्लास में मैं न्यूमेरिकल्स कराऊंगा बेसिक कंसेप्ट ऑफ रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग पे। सेकंड ट्यूटोरियल क्लास में मैं वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल पे न्यूमेरिकल कराऊंगा, और थर्ड ट्यूटोरियल क्लास में मैं वेपर एब्जॉर्प्शन और रिवर्स ब्रेटन साइकिल पे न्यूमेरिकल कराऊंगा, और फोर्थ ट्यूटोरियल क्लास में मैं साइकोमेट्री एंड समर एंड विंटर एयर कंडीशनिंग पर अच्छे न्यूमेरिकल्स कराऊंगा, जो आपके कॉन्सेप्ट को काफ़ी बूस्टअप करेंगे, आपके नॉलेज को। तो लेट्स स्टार्ट्स विद द सब्जेक्ट रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग। फर्स्ट ऑफ ऑल, फर्स्ट माइंड में आता व्हाट इज रेफ्रिजरेशन। रेफ्रिजरेशन क्या है? तो रेफ्रिजरेशन बेसिकली सिंपली इतना ही है कि प्रोड्यूसिंग लोअर टेम्परेचर देन दैट ऑफ सराउंडिंग इज कॉल्ड रेफ्रिजरेशन। अब एक चीज होता है रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। रेफ्रिजरेशन इफेक्ट क्या है? किसी भी स्टोरेज स्पेस या रूम को एक सराउंडिंग से लोअर टेम्परेचर पे लाने के लिए और उसको वहाँ पे मेंटेन करने के लिए जितना अमाउंट ऑफ हीट हम उस स्टोरेज स्पेस से एक्सट्रैक्ट करते हैं, दैट स्टोरेज अमाउंट ऑफ हीट इज कॉल्ड रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। दैट अमाउंट ऑफ हीट इज कॉल्ड रेफ्रिजरेशन इफेक्ट। और इस रेफ्रिजरेशन को प्रोवाइड करने के लिए जिस इक्विपमेंट का हम यूज करते हैं उसे बोलते हैं रेफ्रिजरेटिंग मशीन। फर्स्ट इसमें गोइंग टू स्टार्ट अ टॉपिक कॉल्ड कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस। इसको एक टर्म और दिया जाता है एनर्जी परफॉर्मेंस रेशियो। ये क्या होता है? कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होता है हमारा क्या होता है? कोएफिशिएंट ऑफ परफॉर्मेंस होता है डिजायर्ड इफेक्ट। ये होता है डिजायर्ड इफेक्ट अपॉन वर्क इनपुट। ठीक, ये होता है। तो वो सबसे पहले इस टर्म को डिफाइन तो कर दिया, इसके पहले मैं तीन डिवाइसेस को समझते हैं कि व्हाट इज हीट इंजन, व्हाट इज हीट पंप एंड व्हाट इज ए रेफ्रिजरेटर। इन तीन टर्म्स को अच्छे से पहले समझते हैं दिमाग में, फिर उसके बाद हम आगे बढ़ेंगे। तो फर्स्ट हम समझते हैं कि व्हाट इज हीट इंजन क्या है। सबसे पहले हम समझते हैं कि हीट इंजन है क्या। चलिए, हीट इंजन तो एक हीट इंजन बेसिकली है क्या? हीट इंजन
heat engine is a device. Heat engine is a device that converts heat into work. And it takes heat from a high temperature thermal reservoir. Does some work like moving a piston, lifting a weight, etc. And finally discharging some heat to the low temperature reservoir. और इसमें इसकी इफिशियंसी क्या होती है? इफिशियंसी होती है हीट इंजन की वर्क आउटपुट अपॉन हीट सप्लाइड। कितना हो रहा है इंजन में? QH। इसकी हो गई इफिशियंसी। अब हम डिफाइन करते हैं कि व्हाट इज ए हीट पंप। ये जो होता है वेली क्लॉकवाइज साइकिल्स होते हैं। हीट इंजन क्या है? पावर प्रोड्यूसिंग साइकिल है और ये साइक्लिक डिवाइस है। हीट इंजन भी एक तरह का क्या है? साइक्लिक डिवाइस है और ये क्लॉकवाइज साइकिल होता है। ये क्या होता है? क्लॉकवाइज साइकिल होता है। पावर प्रोड्यूसिंग साइकिल्स है। अब हम डिफाइन करते हैं व्हाट इज हीट पंप। हीट पंप भी एक तरह का क्या है? साइक्लिक डिवाइस है, जो कि हमारा क्या होता है? एंटी क्लॉकवाइज साइकिल। हीट पंप भी हमारा साइक्लिक डिवाइस है जो कि एंटी क्लॉकवाइज साइकिल होता है। हीट पंप में क्या होता है? हीट पंप क्या करता है? इट इज ए डिवाइस यूज टू पंप हीट इनटू द स्टोरेज स्पेस। मान लीजिए हीट, ये हाई टेम्परेचर है और इधर ही हमारा स्टोरेज स्पेस है जिसे हमको सराउंडिंग से हाई टेम्परेचर पे मेंटेन करना है। लाइक विंटर में हमें क्या होता है? इन्वायरमेंट ठंडा रहता है, इन्वायरमेंट कूल रहता है और रूम को हमको मेंटेन करना रहता है हाई टेम्परेचर पे सराउंडिंग से। तो उसके लिए हम क्या करते हैं? इन्वायरमेंट से, यानी कि लो टेम्परेचर रिजर्वायर क्या हो गया? इन्वायरमेंट क्या हो जाएगा इस केस में? लो टेम्परेचर रिजर्वायर हो जाएगा इन्वायरमेंट। और इन्वायरमेंट से हम हीट एक्सट्रैक्ट करते हैं और इसके लिए हमको कुछ वर्क करना पड़ता है। कुछ वर्क के द्वारा इन्वायरमेंट से हीट एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर ये हमारा स्टोरेज स्पेस यानी कि रूम में ये हीट को क्या करता है? स्टोरेज स्पेस या रूम में हीट को ये डिलीवर करता है, पंप करता है हीट को। स्टोरेज स्पेस या रूम में ये हीट को पंप करता है। तो उस टाइम हमारा डिजायर्ड इफेक्ट क्या हो जाता है? ये QH हो जाता है। तो हमने पढ़ा क्या था? COP इज इक्वल टू पढ़ा था क्या? डिजायर्ड इफेक्ट अपॉन वर्क इनपुट। चूंकि ये पावर कंज्यूमिंग साइकिल्स हैं, ये क्या है? एंटी क्लॉकवाइज साइकिल होती है। ये एंटी क्लॉकवाइज साइकिल्स हैं और ये हीट इंजन क्या है? पावर प्रोड्यूसिंग साइकिल है, क्लॉकवाइज साइकिल है। जबकि हीट पंप और रेफ्रिजरेटर क्या है? एंटी क्लॉकवाइज साइकिल्स हैं और ये पावर कंज्यूमिंग साइकिल है। तो ये डिजायर्ड इफेक्ट को लाने के लिए यहाँ पे हमको वर्क करना पड़ता है यहाँ पे, जबकि हीट इंजन में हमें वर्क मिलता है, प्राप्त होता है। तो यहाँ पे डिजायर्ड इफेक्ट क्या हो जाएगा? क्योंकि ये हीट पंप की तरह काम कर रहा है, यानी कि स्टोरेज स्पेस में ये हीट को पंप कर रहा है और ये QH अपॉन कितना वर्क कर रहा है? वर्क इनपुट, ये हो जाएगा। अब रेफ्रिजरेटर भी बस हीट पंप की तरह ही है, लेकिन उसमें क्या होता है कि वो स्टोरेज स्पेस वाला, यहाँ पे क्या होता है? हमारा स्टोरेज स्पेस इस साइड होता है, लो टेम्परेचर साइज होता है स्टोरेज स्पेस और रूम। स्टोरेज स्पेस या रूम जो होता है हमारा, वो लो टेम्परेचर साइड होता है। या स्टोरेज स्पेस या रूम से हीट को क्या करता है? निकालता है ताकि वो लो टेम्परेचर पे मेंटेन रहे विद द हेल्प ऑफ सम वर्क एंड डिलीवर्स हीट टू द हाई टेम्परेचर रिजर्वायर या इन्वायरमेंट। तो यहाँ पे भी COP क्या हो जाएगा हमारा?
रेफ्रिजरेटर के केस में, ये हीट पंप के केस में हो गया। डिजायर्ड इफेक्ट क्या है यहाँ पे, क्यू एल अपॉन वर्क इनपुट, क्यू एल अपॉन वर्क इनपुट, यहाँ पे डिजायर्ड इफेक्ट ये हो जाएगा। तो इस तरह से हमने तीनों चीजें पढ़ ली। ये हमारा हो गया हीट इंजन, ये हो गया हीट पंप, ये हो गया रेफ्रिजरेटर, रेफ्रिजरेटर। अब अगर देखिए यहाँ पे तीनों में हम क्या लगा सकते हैं, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स यहाँ लगाइए आप। फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स लगाएंगे तो क्या बनेगा यहाँ पे, क्यू एल प्लस डब्लू, क्यू एल प्लस नहीं क्यू एच, एक सेकेंड यहाँ पे लगाइए, क्या इसमें आ रहा, क्यू एच और निकल क्या रहा डब्लू प्लस क्यू एल। हाँ, तो यहाँ से डब्लू क्या आ जाएगा, क्यू एच माइनस क्यू एल। तो इसकी इफिशियंसी हो जाएगी क्यू एच माइनस क्यू एल यहाँ से अपॉन क्यू एच। ठीक, ऐसे ही यहाँ पे COP ऑफ हीट पंप लिखना है तो कितना हो जाएगा, डिजायर्ड इफेक्ट क्या हो जाएगा क्यू, ये डिजायर्ड इफेक्ट क्या हो जाएगा क्यू एच, और वर्क इनपुट कितना होगा, उसके लिए हमको यहाँ पे क्या लगाना पड़ेगा, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। फर्स्ट लॉ लगाएंगे यहाँ पे, फर्स्ट लॉ जो हम लगाएंगे वो क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा, देखिए यहाँ पे इनपुट कौन कौन सा, क्यू एल और डब्लू, तो क्यू एल प्लस वर्क इनपुट इज इक्वल टू क्यू एच। तो यहाँ से वर्क इनपुट कितना आ जाएगा, क्यू एच माइनस क्यू एल। तो उसको यहाँ पुट कर दीजिए वर्क इनपुट को, क्यू एच माइनस क्यू एल। तो ये आ गया COP ऑफ हीट पंप। ऐसे ही COP ऑफ रेफ्रिजरेटर, सेम यहाँ पे भी वही फर्स्ट लॉ लगाएंगे, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स लगाएंगे। तो यहाँ भी क्यू एल प्लस हमारा क्या जा रहा है वर्क इनपुट इज इक्वल टू क्या बनेगा क्यू एच। तो यहाँ से वर्क इनपुट कितना आ जाएगा, क्यू एच माइनस क्यू एल अपन यहाँ पे डिजायर्ड इफेक्ट क्या है क्यू एल, जो कि स्टोरेज स्पेस से या रूम से हीट को पिक कर रहा है। अपन वर्क इनपुट कितना क्यू एच माइनस क्यू एल। ठीक, क्यू एच माइनस क्यू एल। तो हमने सब COPs पढ़ ली। तीनों, हीट पंप क्या होता है, रेफ्रिजरेटर क्या होता है और हीट इंजन क्या होता है, ये हमने तीन चीजें पढ़ी। हीट इंजन क्या है, हीट इंजन इज ए साइक्लिक डिवाइस व्हिच इज यूज्ड टू pick heat from a high temperature thermal reservoir and deliver some work and reject some amount of heat to the environment या low temperature reservoir. Heat pump क्या है, it simply pump the heat into the storage space. ये विंटर में काम करता है। और रेफ्रिजरेटर क्या करता है, इट सिंपली ये साइक्लिक डिवाइस है जो कि लो टेम्परेचर थर्मल रिजर्वायर से या स्टोरेज स्पेस से रूम की हीट को पिक करके इन हाई टेम्परेचर रिजर्वायर यानी कि इन्वायरमेंट में हीट को क्या करता है, सेंड करता है विद द हेल्प ऑफ सम अमाउंट ऑफ वर्क। और हमने पढ़ा कि हीट इंजन इज ए पावर प्रोड्यूसिंग साइकिल एंड क्लॉकवाइज साइकिल, एंड हीट पंप एंड रेफ्रिजरेटर जितने भी हैं ये भी साइक्लिक डिवाइस ही हैं, लेकिन ये जो है हमारी एंटी क्लॉकवाइज साइकिल होती है, इसमें एंटी क्लॉकवाइज साइकिल होती है और ये पावर कंज्यूमिंग साइकिल्स हैं। दैट्स ऑल। अब हम पढ़ेंगे कि रिलेशनशिप, क्या पढ़ेंगे, अब हम पढ़ेंगे रिलेशनशिप बिटवीन हीट पंप एंड रेफ्रिजरेटर। अब हम पढ़ेंगे कि हीट पंप और रेफ्रिजरेटर में क्या रिलेशनशिप है, व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन हीट पंप एंड रेफ्रिजरेटर। उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, उसके बाद लिए हम देखिए हमने निकाला था, अच्छा हाँ देखिए तीनों चीज़ें हमने निकाली है। एक चीज़ होता है सेकंड लॉ से, यहाँ पे समझिए सेकंड लॉ क्या होता था, Q प्रोपोर्शनल टू T। ये है केल्विन स्केल, केल्विन ने दिया था इसको केल्विन स्केल। तो
तो यानी कि यहाँ से इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन क्या लिख सकते हैं डायरेक्टली आप, क्यू टी एच माइनस टी एल अपॉन टी एच लिख सकते हैं। सी ओ पी ऑफ हीट पंप क्या लिख सकते हैं, ये सीधे सिंपली टी एच माइनस टी एल लिख सकते हैं। सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर क्या लिख सकते हैं, टी एल अपॉन टी एच माइनस टी एल लिख सकते हैं। अच्छा, अब अगर हम सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर कंसीडर करें इधर, सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर, तो ये है टी एल अपॉन टी एच माइनस टी एल, दोनों साइड अगर एक ऐड कर दीजिए आप, 1 ऐड कर दीजिए, तो ये क्या बन जाएगा, सिंपली ये बन जाएगा टी एल प्लस टी एच माइनस टी एल अपॉन टी एच माइनस टी एल, और ये कैंसिल हो जाएगा, सिंपली ये आ जाएगा टी एच अपॉन टी एच माइनस टी एल। ये क्या है, सी ओ पी ऑफ हीट पंप। तो यहाँ से क्या बनेगा, 1 प्लस सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर इज इक्वल टू सी ओ पी ऑफ हीट पंप। ये इंपॉर्टेंट है रिलेशनशिप है। ये रिलेशन कब वैलिड है, ये रिलेशन तब वैलिड है जब सी ओ पी ऑफ हीट पंप और सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर ये दोनों सेम टेम्परेचर लिमिट्स के बीच में कैलकुलेट किए गए हैं। ये दोनों क्या किए गए हों, सेम टेम्परेचर लिमिट्स के बीच में कैलकुलेट किए गए हों, तभी ये वैलिड है। ठीक, अच्छा, अब इसका इफिशियंसी ऑफ इंजन के साथ भी हम, ये हो गया सिंपली यहाँ तक 1 प्लस सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर इक्वल सी ओ पी ऑफ हीट पंप। ये तभी वैलिड है जब सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर और सी ओ पी ऑफ हीट पंप दोनों ही हमारे सेम टेम्परेचर लिमिट्स के बीच में कैलकुलेट किए गए हों। ठीक, नेक्स्ट टॉपिक इज, हाँ, अब हमको नेक्स्ट टॉपिक क्या पढ़ना है, हमको निकालना है ये पढ़ना है रिलेशनशिप बिटवीन सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर, हीट पंप एंड इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन। हम अपने पुराने पेज पे चलते हैं जहाँ पे हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हैं एक साथ क्या क्या पढ़ा था, सी ओ पी इंजन, ये सब की सी ओ पी पढ़ा था। हाँ, अब यहाँ नीचे देखिए, यहाँ पे हमने क्या पढ़ा था, एक चीज़ पढ़ा था, सी ओ पी ऑफ हीट इंजन इज इक्वल टू वर्क आउटपुट अपॉन हीट सप्लाइड, वर्क आउटपुट अपॉन हीट सप्लाइड पढ़ा था। तो यहाँ से फिर फर्स्ट लॉ लगाया था हमने, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। तो यहाँ से आ गया था क्यू एच इज इक्वल, यहाँ से क्यू एच इन और आउट कौन हो रहा था, वर्क और क्यू एल, तो आउट लिख दिया, इनपुट यहाँ से वर्क आ गया था। फिर हमने वर्क आउटपुट अपॉन हीट सप्लाइड, इनपुट मतलब ये आउटपुट अपॉन इनपुट ये लगाया था। फिर थर्मोडायनेमिक टेम्परेचर स्केल से इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन लिखा था टी एच माइनस टी एल अपॉन टी एच। अच्छा, अगर हम 1 अपॉन इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन लिखें तो क्या आएगा, सिंपली ये वाला पार्ट हम पलट दें, ये आ जाएगा टी एच अपॉन टी एच माइनस टी एल, और ये है क्या, सी ओ पी ऑफ हीट पंप ही तो है। तो यानी कि यहाँ से आ गया एक के साथ अगर हम लिखें तो 1 प्लस सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर इज इक्वल टू सी ओ पी ऑफ हीट पंप इज इक्वल टू 1 अपॉन इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप है, इसको आप भूलना नहीं है, याद रखना है, पूरा मेमोरी में रखिए। ठीक, अच्छा, अब बस इस रिलेशनशिप के साथ क्या है, ये रिलेशनशिप तभी वैलिड है जब तीनों चीज़ें, ये जो हैं ऑल द थ्री थिंग्स लाइक कौन सा, सी ओ पी ऑफ रेफ्रिजरेटर, सी ओ पी ऑफ हीट पंप एंड इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन all are calculated at same temperature limit. All the three things, COP of refrigerator, COP of heat pump, COP of efficiency of heat engine, all are calculated at the same temperature
लिमिट, तभी ये वैलिड है। तो इस इतनी बात को हमें याद रखना है, ठीक, भूलना नहीं है। अब हम एक एग्जाम्पल कंसीडर करते हैं, लेते हैं, मान लीजिए कि हमारे पास एक हीट इंजन है, हमारे पास एक हीट इंजन है जिसकी इफिशियंसी है, कल करते हैं हम एक, हमारे क्वेश्चन है ये, लीजिए हमारे पास एक हीट इंजन है जिसकी इफिशियंसी हीट इंजन की दी गई है हमको 0.4, और हमको निकालना है COP ऑफ रेफ्रिजरेटर क्या होगा, COP ऑफ हीट पंप क्या होगा, है, और व्हाट इज द टेम्परेचर रेशियो क्या होगा। ये थी ना टेम्परेचर रेशियो में T हॉट अपॉन T कोल्ड, ये क्या होगा, ऐसे दे दिया गया 3-4 बना के। तो हमें पता है कि 1 प्लस COP ऑफ रेफ्रिजरेटर इज इक्वल टू COP ऑफ हीट पंप इज इक्वल टू 1 अपॉन इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन, ये पता है। तो यहाँ से हम सीधे COP ऑफ हीट पंप क्या लिख सकते हैं, 1 अपॉन इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन। तो इफिशियंसी कितना दिया 0.4, इसको कैलकुलेट करेंगे तो कितना हो जाएगा 2.5। अच्छा, अब सीधे COP ऑफ रेफ्रिजरेटर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा COP ऑफ हीट पंप माइनस 1, तो यानी कि 2.5 माइनस 1 इज इक्वल टू 1.5। अच्छा, टेम्परेचर रेशियो लिखना है, तो इफिशियंसी ऑफ हीट इंजन क्या होती थी, वर्क अपॉन हीट सप्लाइड, तो वर्क क्या था QH माइनस QL अपॉन QH, तो यहाँ से सीधे 1 अपॉन आ गया QL माइनस QH, और ये कितना दिया 0.4, यानी कि QL अपॉन QH कितना बन जाएगा, ये बन जाएगा 1 माइनस 0.4 यानी कि 0.6 QL अपॉन QH। और इसी चीज़ को क्या लिख सकते हो, TL अपॉन TH 1.6, यानी कि TH अपॉन TL क्या हो जाएगा 1 अपॉन 0.6, यानी कि 10/6। टेम्परेचर रेशियो भी आ गया, COP ऑफ हीट पंप भी आ गया, COP ऑफ रेफ्रिजरेटर भी आ गया। तो ये ऑब्जेक्टिव पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है, इस टाइप के क्वेश्चंस ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं। और अब फाइनली आज ये टॉपिक लेक्चर 1 इतना ही, आगे मैं पढ़ाऊंगा लेक्चर 2 में रिवर्स कार्नोट साइकिल एंड आइडियल रेफ्रिजरेशन साइकिल जिसे बोलते हैं, वो मैं पढ़ाऊंगा। लेकिन इसके पहले मैं आपको बता देता हूँ इस लेक्चर में के बारे में, इस कोर्स कंटेंट के बारे में थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। ये हमारा जो रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग का जो कोर्स है, इसके साथ आपको एक नोट्स प्रोवाइड किया जाएगा। ये पूरा नोट्स में मैंने सब कुछ कवर किया, हर एक सब्जेक्ट कवर किया है बहुत अच्छे से। लाइक देखिए VCRS वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल मैंने वन साइड लिखा है ताकि लेक्चर लेते समय वो पीछे से बैक ना आए, थोड़ा साफ आए, इसलिए। लेकिन आपको ये नोट्स प्रोवाइड कर दिया जाएगा। लाइक देखिए VCRS, उसके बाद मैंने एक पॉइंट्स बहुत अच्छे से डिटेल में सब कुछ लिख दिया है इसमें। वेपर कंप्रेशन रेफ्रिजरेशन साइकिल VCRS साइकिल हो गया। उसके बाद इसमें मैंने कवर किया है VCRS के बाद मैंने इसमें कास्केड रेफ्रिजरेशन रेफ्रिजरेंट का टॉपिक कवर किया। उसके बाद वेपर एब्जॉर्प्शन रेफ्रिजरेशन सिस्टम को भी बहुत अच्छे से समझाया है मैंने। उसके बाद रिवर्स ब्रेटन साइकिल, और उसके बाद वो सब पूरा टॉपिक बहुत अच्छे से कवर किया है। साइकोमेट्री का पोर्शन जो कि लोगों को बहुत कन्फ्यूजन होता है, उसको मैं बहुत अच्छे से कवर करूँगा, एक एक चीज़ साइकोमेट्री। और ये साइकोमेट्री के बाद ये समर एंड विंटर एयर कंडीशनिंग का पूरा पार्ट। उसके बाद एक टॉपिक होता है लोग रेफ्रिजरेटिंग इक्विपमेंट, उसको भी मैंने कवर किया है। लाइक देखिए थर्मोस्टैटिक एक्सपेंशन वाल्व, ऑटोमेटिक एक्सपेंशन वाल्व विद द डायग्राम मैंने बहुत अच्छे से समझाऊंगा एक एक चीज़। उसके बाद ही इसके बाद ये नोट्स आपको दे दिया जाएगा, प्लस एक ट्यूटोरियल्स दिया जाएगा। ट्यूटोरियल्स का एक क्वेश्चन सीट आपको दे दिया जाएगा। उस क्वेश्चन सीट में मैं
आपको क्वेश्चंस करवाऊंगा। लाइक देखिए ट्यूटोरियल 1 बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करवाऊंगा, जहाँ पे आपको बहुत कन्फ्यूजन हो जाता है काफ़ी लोगों को। ये ट्यूटोरियल 1, ट्यूटोरियल 2 ये क्वेश्चंस आपको दे दिए जाएंगे। ट्यूटोरियल 3 और ट्यूटोरियल 4, ऐसे मैंने भी ट्यूटोरियल 4 नहीं बनाया है। तो ये सारे क्वेश्चंस आपको दे दिए जाएंगे और उन क्वेश्चंस को मैं अपने यहाँ पे डिस्कस करूँगा। एक एक क्वेश्चन बहुत अच्छे से मैं डिस्कस करूँगा। हर एक क्वेश्चंस को बहुत अच्छे से मैं डिस्कस करूँगा कि क्या चाहिए। और मेरी आपसे रिक्वेस्ट ही है कि आप ये पैकेज लीजिए और इसको अच्छे से 1 से 2 बार देखिए, और उसके बाद जो जो क्वेश्चंस मैं सॉल्व करवाऊँगा उन क्वेश्चंस को सॉल्व कीजिए। उसके बाद गेट और ईएस के रिसेंट के क्वेश्चंस करिए। गेट और ईएस के रिसेंट ईयर्स के 10 साल के पहले क्वेश्चंस करिए, फिर आफ्टर सम टाइम फिर क्वेश्चंस करिए। ठीक। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो लेक्चर्स। थैंक यू।